हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हो आप? मैं हूँ काव्या। स्वागत है आपका मेरी इंडियन परफेक्ट मम्मीज़ चैनल पर। तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा ना कि आज का वीडियो क्या है। तो हाँ जी, आज का वीडियो जो है वो रियल हिचकप है, क्योंकि मुझे हिचकी आ रही थी। तो मैं बाथरूम में मैंने पानी वगैरह निकाला और मैं नहाने के लिए जा रही थी। ये देखो, मैंने नहाया नहीं है। कल था वाइट कलर, तो वाइट कलर की साड़ी मैंने वेयर करी थी। और मुझे ना मैं जब जैसे ही मैंने पानी निकाला बाथरूम में नहाने के लिए, वैसे ही मुझे जो है हिचकी आने लग गई। तो मैंने सोचा चलो यार वीडियो बना लेते हैं। तो मैं वीडियो बनाने के लिए बैठ गई। और मैंने ना अभी कुछ भी हेयर वॉश नहीं, हेयर कॉमिंग नहीं की है, रेडी नहीं हुई हूँ, सिर्फ लिपस्टिक लगा ली। तो मैंने सोचा चलो यार थोड़ी लिपस्टिक तो लगा ले। तो मुझे ना बहुत ही ज़्यादा हिचकी आ रही थी। ये देखो, मेरी हिचकी ना बहुत ही बड़ी होती है, वॉइस उसका ना बहुत ही बड़ा होता है। तो और मेरे मोबाइल में ना बिल्कुल भी चार्जिंग नहीं है। पता नहीं ये वीडियो कितने मिनट का होगा, तो आई डोंट नो, मुझे इसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है, क्योंकि ना 10% चार्जिंग है मेरे मोबाइल में। तो आप देख सकते हो मेरी हिचकी बहुत ही ज़्यादा बड़ी आती है मेरी हिचकी। तो मैं आज पूरी भूतनी लग रही हूँ ना, पूरी भूतनी लग रही हूँ मैं आज। और मेरी हिचकी ना बहुत ही ज़्यादा बड़ी वॉइस आती है मेरी हिचकी की। और मेरे पेट में भी दुखने लग जाता है, क्योंकि बहुत अंदर से आती है हिचकी। तो आप देख ही सकते हो ना, वॉइस सुन के समझ ही सकते हो, बहुत ही ज़्यादा वॉइस आ जाता है मेरी हिचकी का। और मैं ना परेशान हो जाती हूँ, दिन भर चलेगी अभी। मुझे ना ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 महीने के अंदर हिचकी आती है। और जब भी आती है तो बिल्कुल पूरे दिन तक रहती है यार। मुझे बहुत हंसी आ रही है। और मेरे हिचकी के ही वीडियो अच्छे चलते हैं, तो मैंने सोचा चलो यार कर लेते हैं। बिकॉज़ मेरी जो हिचकी है लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। आज तो बहुत ही ज़्यादा। कौन याद कर रहा है यार मुझे? मॉर्निंग में कौन याद कर रहा है बताओ तो? अभी तो सिर्फ 8:30 भी नहीं हुए हैं अभी तक। तो मुझे लगता है, मैं मोबाइल में देखती हूँ, हाँ तो 8:25 हुए हैं, 8:30 होने में है। तो इतनी ज़्यादा मुझे ये आ रही थी हिचकी। तो मैंने सोचा चलो वीडियो बना लेते हैं। और देखिए अभी मैं ना थोड़ा टाइम मैं आपसे बातें नहीं करती हूँ, सिर्फ हिचकी का आवाज़ सुनिए आप। अलग अलग वॉइस निकलती है मेरी। और कल मेरी मम्मी को ना, रात में मेरी मम्मी को हिचकी आ रही थी, तो मैंने बोला कि मम्मा आप ना मेरा एक वीडियो बना दो। नहीं बोल दिया, 1 मिनट फ़ोन आ रहा है किसी का। ओके, तो ये मेरी मम्मी का फ़ोन है जियो का, उसमें फ़ोन आ रहा था। कंपनी का था शायद। यार दिल में हो लिखा, इकरार से होता है, कैसे कहूँ मैं ओ यारा ये प्यार
कैसे होता है। दिल का दरिया बह ही गया। हाँ तो ज़्यादा हिचकी आ रही है और मैं ना ज़्यादा नहीं लंबा वीडियो बनाऊंगी क्योंकि ना बहुत ही ज़्यादा ये हो जाता है। मतलब कि एडिटिंग नहीं, मैं तो एडिटिंग करने ही नहीं वाली हूँ बिकॉज ना ये जो वीडियो में शूट कर रही हूँ ना इसमें कोई कट कोई एडिटिंग कुछ भी नहीं लगाऊंगी मैं, कुछ भी नहीं। तो बस जो रियल है ना वही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मेरी हिचकी मेरा पेट दुखने लग गया है यार। कुछ भी कटिंग नहीं होगा आज, एडिटिंग नहीं होगा वीडियो के अंदर क्योंकि मैं यहाँ पर अकेली हूँ। मम्मा जो है बाथरूम में है नहाने के लिए। मैंने उनको बोल दिया कि मेरे पानी जो मैंने निकाला है ना, एक्चुअली मेरे लिए निकाला था, तो मैंने उनको बोल दिया कि आप नहा लो तब तक। और कल ना वाइट कलर था तो मैंने वाइट वाली साड़ी वेयर करी थी। पूरी वाइट नहीं है बट है थोड़ी बहुत वाइट, ये देखो। और आज ना रेड कलर है बट मेरे पास मैंने तो इतनी साड़ियाँ नहीं लाए हैं तो रेड कलर तो है नहीं, थोड़ा ऑरेंजी कलर है तो वही वेयर कर लूँगी। और आज है नवरात्रि का चौथा दिन। आप सभी को मेरे परिवार का अरे यार हिचकी आ रही थी। आप सभी को मेरे परिवार वालों की तरफ से मेरे तरफ से चौथे दिन के नवरात्र के चौथे दिन की हार्दिक शुभकामनाएँ। और मेरा भी फास्ट चल रहा है और मैं फास्ट मैं ना सिर्फ फराल करती हूँ एक टाइम और फराल पे ही करती हूँ। और मेरे जो हबी है ना वो फ्रूट्स पे करते हैं, लाइक मतलब सिर्फ फ्रूट्स खाना है, दिन भर नहीं खाना है, एक दिन में एक ही फ्रूट्स खाना है, ऐसा उनका फास्ट है। और मेरा ना फराल मतलब कि साबूदाने वगैरह जो होता है ना, मूंगफली केला सब कुछ मतलब फास्ट में जो चलता है वो। बट मैं ज़्यादा नहीं खाती हूँ। तो मैंने कल ना सिर्फ एक बनाना खाया था और 2 एप्पल की जो पीसेस होते हैं ना कट करके हम 4 बनाते हैं, तो मैंने सिर्फ एक वाला पीस खाया था। और इतना बड़ा एप्पल था तो उसमें से एक पीस खाया था मैंने, छोटा वाला, लाइक हम 4 पीस करते हैं तो 4 में से एक खाया था। और एक बनाना। और रात को ना मैंने 2 आलू मतलब कच्चे ही आलू को मैंने छिलका उतार के उसको ना ऑयल में जीरा वगैरह डाल के बस उसको छोंक दे देना है कच्चे आलू को। और उसमें थोड़े से ना हमें मूंगफली भी डालने हैं और नमक, बस सेंधा नमक डाल के ढक देना है। तो वो ना अपने आप से मतलब बाप में ही हो जाते हैं। तो बस वही खाया है मैंने। और यहाँ पर ना मेरे भाई का चार्जर भी टूटा है और मेरा चार्जर जो है ना वो घर पे ही रह गया, तो मैंने चार्जर लेने भेजा था। तो यहाँ पे सोसाइटी में एक शॉप है, वहाँ पर उसने बोला कि गारंटी नहीं है और 260 रुपये का मिलेगा। तो मैंने बोला यार 260 का भी मिलेगा और गारंटी नहीं है तो कुछ काम का नहीं। तो मैंने उससे मेरे भाई को सॉरी मैंने राज को बोल दिया कि बेटा मत लाओ, क्योंकि गारंटी नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है ना फिर लाने का। तो अभी देखेंगे, मैं जब कभी मार्केट जाऊंगी ना तो लेके आ जाऊंगी। और हमें ये रूम भी चेंज करना है क्योंकि ये बहुत ही छोटा रूम है, सिर्फ एक ही रूम है यहाँ पर। मुझे अच्छा नहीं लग रहा है यार, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है मुझे, तो मुझे रूम चेंज करना है। और मैं कैसी लग रही हूँ बताना ज़रूर, भूतनी लग रही हूँ ना मैंने नहाया नहीं है मतलब आप देख सकते हो। अरे यार सच्ची में मैंने कुछ भी नहीं लगाया, आप देख सकते हो मेरा सिंदूर नहीं, कुछ नहीं ना। और सिर्फ मैंने क्या करा, लिपस्टिक लगा ली, क्योंकि मुझे लिपस्टिक लगाना अच्छा लगता है कैमरे के सामने। विदाउट कैमरे के सामने मतलब मैं नहीं लगाती हूँ। तो पता नहीं चार्जिंग भी कितनी है मोबाइल में, ओ माय गॉड, चार्जिंग भी इतनी ज़्यादा नहीं है यार। धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल में समाना ऐसा ही है ना। मुझे इतने अच्छे से गाने नहीं आते हैं, मतलब
सॉन्ग जो है ना, जो पुराने वाले सॉन्ग हैं वो इतने अच्छे से नहीं आते। धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना, ऐसा है शायद। तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। अरे यार मैं गाना भी गा रही हूँ फिर भी घबराए जाने दो, अभी नहीं करेंगे। अभी सिर्फ ना हम हिचकी का वॉइस सुनेंगे। हमारा सारा कुछ काम पड़ा है, मतलब कि घर मैंने सिर्फ झाड़ू वगैरह लगाया और नहाना बाकी है, मेरे चाय वगैरह सब कुछ बाकी है। मतलब कि मैंने चाय भी नहीं पी है और मैंने यहाँ की पीनअप ना निकाल ली थी, क्योंकि मैं रात में नाइट में सोने के टाइम में ना पीनअप निकाल लेती हूँ, तो मैंने अभी अभी करा है। और आज की जो हिचकी है ना वो पूरे दिन चलने वाली है, क्योंकि ना जिस दिन मुझे हिचकी आती है पूरे दिन तक चलती है, तो बस ऐसा है। तो चलिए फिर मैं जो है मेरा वीडियो यही एंड कर लेती हूँ, हिचकी वाला। तो क्योंकि मुझे अभी नहाना है, बहुत देर हो गई, मुझे चाय भी पीना है और मेरा फास्ट है। तो मैं तो मॉर्निंग में तो कुछ नहीं खाती हूँ, रात में ही फरार करती हूँ, लाइक साबुदाने और आलू, बस 2 ही चीज़ें होती हैं मेरी फरार में। तो उतना ही होता है और इतना ही खाती हूँ, ज़्यादा नहीं। मतलब फास्ट करने का कोई उपयोग नहीं है ना, फिर फास्ट कर रहे हो और आप बहुत भर के खा रहे हो तो क्या फ़ायदा। तो मैं सिर्फ थोड़ी सी फरार करती हूँ। रात को भी मैंने इतने छोटे 2 आलू थे, बस वही 2 आलू बनाए थे। तो चलिए फिर मिलते हैं फिर मेरे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ मेरे इस वाले वीडियो को भी अच्छे से लाइक कीजिएगा, अच्छे से सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आपके लिए एक आखिरी वाली हिचकी बाय।